आपको कुछ हो गया तो दिक्कत आएगी हमारे को। आप आगे ये दोस्तों नमस्ते, जितेश भाई राम राम, काका राम राम। दोस्तों मैं ज़्यादा बात करना ही नहीं चाहता हूँ। कल शमशान घाट के अंदर में आया था, जो विश्राम घाट पे एक मुर्दे की डेड बॉडी पड़ी हुई थी, जो हमने कल शूट किया था और हमें डर लगा था, हम वहाँ से भाग गए थे। लेकिन हमने जो जितेश भाई जो हमने डेड बॉडी से बात की थी, जो यार खतरनाक थी, हमने उसको छेड़ा, हमने बात करने की कोशिश की, लेकिन डेड बॉडी नहीं हिली थी वो। हाँ, हमने देखा यार ये कोई पागल आदमी तो नहीं है, कोई शराब पी के तुम सोया हुआ था, तो हमें वो चीज़ कोई प्रूफ नहीं हुआ। तो हम अकेले थे यार, इधर क्या बारिश की वजह नदी चल रही थी आके, तो हमने काका रास्ता छोड़ के हम आ गए थे। दोस्तों हम आगे हैं, तो हमने संपर्क कर लिया इधर से, काका को ईस्टबल इनके जो रहते हैं तो हमने साथ रखा, और जितेश भाई ने बोला मैं आता हूँ युधिष्ठिर भाई, ऐसा क्या मैटर है, चलो। तो हम निकल चुके हैं, अब हम आगे की तरफ बढ़ रहे हैं। अब पता नहीं है ऐसा क्या चीज़ है क्या नहीं है, वो हम देखते हैं। बेटू भी ध्यान रखना, जितेश भाई सतर्क रहना। अब चलो, तुम्हारे कोई नहीं, कुछ नहीं होगा, चलो हम तुम्हारे साथ में। अगर आपको ईस्टबल मैं कुछ नहीं होने दूंगा, चलो आगे बढ़ते हैं। दोस्तों आओ बेटू भाई आओ, अब निकलते धीरे धीरे, ज़्यादा बात करनी नहीं। जितेश भाई स्टोरी आप मालूम है ना? जी जी डरावनी जगह है। अरे यार युधिष्ठिर भाई, ये तो देखो कोई चीज़ हुई हुई है, देखो बेटू भाई चेक ना, कैप्चर करना। और ये कल से यार रात को हम निकलते हुए यार चिड़गी। काका आप इधर आ जाओ। जितेश भाई आपको क्या लगता है? मुझे आप काका साथ में है, जितेश भाई साथ में, पिंटू भाई हाँ, डरने की कोई कोशिश नहीं। कुछ डरने का नहीं, चलो मैं तुम्हारे साथ में हूँ, कुछ नहीं होगा। दूर आ जाओ, कुछ चीज़ हो सकती है, पर आपको खतरे से क्या लगता है? भूत में इन फूलों से ये है कि डेड बॉडी होगी तो हिलेगी नहीं। ये जो फूलों की खुशबू होती है, कहते हैं कि यहाँ पर मुझे किसी ने बताया कि फूल फेंकना उसके ऊपर, अगर भूत प्रेत आत्मा कोई होगी थोड़ी देर में जग जाएगी। हाँ, जगने का खतरा है। काका इस्टबल फेंकना अपने साथ में। दोस्तों ये चीज़ सामने पड़ी हुई है, हम पास आ चुके हैं, चाहे मरे चाहे रहे, बस आपका आशीर्वाद बनाए रहे। आपको क्या लगता है ये चीज़ क्या हो सकती है? मेरे को डर लग रहा है। जितेश भाई काका का इस्टबल है, कोई मुर्दा तो नहीं है क्या? या कोई मुर्दा छोड़ के तो चला गया? जैसे हम उधर गए थे रात को, तो नदी पार करते हुए हम जा रहे थे, और हम जैसे इधर निकले ये चीज़ तो हमें दिखी। तो पता नहीं कोई डाकू, कोई गुंडे हो, उनको डेड बॉडी डाल के चले गए हो, हमें लाइट दिखी हो, हमारी गया इधर कौन आदमी हो, डर के मारे यहाँ छोड़ के चले गए हो सकता है। हाँ, ये भी हो सकता है। हो सकता नहीं काका? सही बात है, हो सकता है। तो काका क्या करे अब? काका मैं छेड़ू कुछ चीज़ क्या? चलो कुछ नहीं होने दूंगा तुम्हारे। जितेश भाई छोड़ो आप आराम से युधिष्ठिर भाई। भाई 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 काका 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 भाई, कौन हो आप? कौन हो आप? इतनी रात को यहाँ पर क्या कर रहे हो शमशान घाट के अंदर? क्यों आए हो यहाँ पे? हम आपको देखने आए। अरे यार भाई, अरे यार जितेश भाई, काका काका कुछ करो यार। चलो जाओ यहाँ काका से। इस करोगे सब? क्यों आए हो यहाँ पे? काका कुछ करो यार, काका प्लीज। मार दूंगी। ओ भाई, चलो जाओ। काका यार जितेश भाई, यार रुको, औरत है यार।
हाँ। देखो लड़की यार, डेड बॉडी। बयान तो नहीं है यार काका, देखो। काका कुछ करो यार। जाओ, काका कुछ नहीं। काका कुछ करो यार प्लीज भाई। आप पीछे रहो यू भाई, इनके पास स्टेबल है, हमारे पास कुछ नहीं है। आप यहाँ पर क्या कर रहे हो इतनी रात? आप इतनी रात क्या कर रहे हो यहाँ पर? यहाँ पे हम आपको देखने आए। चले जाओ यहाँ पे। या कोई आप पागल हो रहे हो तो? जितने भी कोई पागल हो रहे तो नहीं है? पागल ऐसे थोड़ी करते हैं क्या यार, पागल नहीं है कोई। आप यहाँ पर सोए हुए, हम उधर गए थे रात को, हम जाते हुए आपने देखा था। आपको कोई पागल आदमी है? कौन है यार जितेश भाई? मुझे तो बोलने नहीं आ रहा यार। छेड़छाड़ी को होगा, क्या होगा? कौन हो आप? क्यों आए हो? आप कौन हो? इतना क्या कर शमशान घाट के अंदर? आपका चेहरा बताओ, कौन हो आप? क्यों आए हो? चले जाओ यहाँ से। काका चले जाओ। लड़की यार, सबको हाँ मार भाई दूंगी। लड़की है। मार देने की धमकी दे रही है। सबको मार दूंगी, चले जाओ। इधर समझ, इधर आ जाओ, पीछे काका आ जाओ। इधर आ जाओ। काका इधर आओ। काका इधर आ जाओ। काका नहीं छेड़े इनको क्या? कोई खतरनाक चीज है क्या? हाँ, बहुत खतरनाक चीज है ये तो। मतलब कोई आत्मा है, भूत है क्या? तुम्हें ये तो आत्मा नहीं है, तो ये भूत है। मतलब कोई इंसानी भूत है? हाँ, जितेश भाई आप क्या करें? क्या ये गुस्से में है लड़की? सही है। ज्यादा छेड़ने भी मतलब हमारे लिए हानिकारक है यार भाई। देखना उधर, देखना वो सो गई क्या? हाँ भाई सो गए भाई। देखना ना, अभी सो गई। अभी छेड़ता हूँ। नहीं नहीं भाई डिस्टर्ब मत करो कौन हो यार। आप? कौन हो? कौन हो? क्या क्या कर रहे थे ना आप? ओए भाई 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 काका भाई भाई वो कहाँ गई? क्या हुआ? क्या हुआ? अरे यार काका वहाँ पे मैटर कर रहे हैं यार, शमशान घाट पे बैठ गए हैं। हाँ? जितेश भाई कौन हो यार? भाई भाई आराम से भाई भाई आराम से। काका काका आराम से आराम से। काका अरे यार मैं जाके यहाँ के देखा यार काका, कुछ काका वहाँ पे बैठ गए यार। काका चलो। क्या है? वो खतरनाक, वो गुस्से में, वो जो भी है औरत। आप आगे ये लेके आओ मेरे सामने। काका देख रहे हो? मेरे सामने लेके आओ उसको। काका वो बहुत गुस्से सामने में- कैसे लगे काका यार? मुंह से पता नहीं एक ऐसी कोई चीज निकली, मुझे दिखी, पता आपको दिखी नहीं दिखी, मतलब ऐसा लगा मुझे मारने लगी। मेरे सामने कोई अटैक आया था, मैं वहां से भाग गया हूँ। चलो अरे, कौन है? इसे लेके आओ मेरे सामने। काका प्लीज यार, बिट्टू भी काका, जितने काका क्या हो गया? ये आके क्यों बैठे हैं? समझ में नहीं आ रहा यार भाई ये। काका प्लीज हाथ जोड़ो यार, काका ऐसा मत करो यार। चलो अपन एक काम करेंगे। इसे लेके आओ मेरे सामने। अरे यार बिट्टू भाई हाँ अपन क्या करें? वो तो दोनों साइड मर रहे हैं। जितेश भाई अपन क्या डिस्कस करें बोलो? काका आपको यहाँ पे जाना पड़ेगा उसके पास। जाना पड़ेगा तो क्या है? क्या करेगा वो? वो मतलब वो है, मुझे ऐसा लग रहा है आपको लाइफ में गुस्से में आके पता नहीं, तो मेरे साथ तो कुछ हो, कोई दिक्कत नहीं। सही है भाई। जितेश भाई के साथ, पिंटू भाई के साथ कुछ हो गया तो मैं जिम्मेदार हूँ। वो कौन है? कुछ नहीं होने दूंगा। उसको लेके आओ। लेके आओ हमारी इधर। ताकत नहीं है, आप चलो। आपको चलना पड़ेगा, हम नहीं जा सकते। मैं आऊँ। हाँ चलो चलो। और कुछ जो चीज गई भाई, हाँ? कुछ चीज ले रहे हो तो है ना? नहीं है भाई। ये भी। ये क्या करें? काका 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 को आगे करो। काका हाँ, काका को आगे काका जाने आगे दो। हो आप। काका बात करेंगे। काका आगे हो जल्दी, मुझे बहुत आप डर लग रहे हैं। जितेश भैया, जितेश भाई आपको क्या लगती है चीज क्या है? काका को जाने दो बहुत डर लग भाई रहा है जितेश भाई मैंने पहली बार देखा भाई। चीज़ देखी है। भाई हाँ जितेश भैया, चलना मत, मेरे पीछे आओ। भाई रुको भाई रुको ये रुको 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 चित्तू भाई ये रुको आप जानो आगे जाओ। भाई बात काका बात कर लो ना भाई रुक देना आप पास में जाओ काका के पास स्टेबल है वो ए, कुछ कौन चाहिए? कौन चाहिए उधर? कौन है? अरे यार, अरे बाप कौन रे है बोल? भाई, क्यों आए हो यहाँ पे? क्या है? क्यों आए हो? चले जाओ। इधर किसी
ये आत्मा क्या है यार, मेरे को बहुत डर मुझे लग समझ नहीं आ रहा भाई हाँ यार, ये चीज भाई। क्या है यार ये क्या चीज है? क्यों चाहिए? चले जाओ, सबको मार दूंगी। कौन है तुम? चले जाओ यहाँ से। कौन है इधर कौन है काका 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 क्या करे आपको कुछ हो गया तो दिक्कत आएगी हमारे को जुनेश भैया काका को समझो नहीं प्लीज यार काका। काका समझो रुको रुको काका बात कर रहे हो स्टेबल में भाई रुको डिस्टर्ब मत करो उनको रुको बात कर रहे हो चले जाओ, सबको मार दूंगी। यार ये कोई लड़की है वैसे लग रहा है कोई मुझे लग रहा है कोई बैठी हुई है काका बात कर रहे रुको रुको शांत शांत काका रहो। को कुछ हो जाएगा यार जितने भाई आपके साथ काका को बुलाओ नहीं चले जाओ, अरे काका आ जाओ, आपको कुछ हो जाएगा। हाँ काका आप आ जाओ कुछ नहीं करेगा मेरे, ये क्या करेगा? काका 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 आपको कुछ हो गया तो अरे तुम डरना मत, नहीं कुछ नहीं करेगा वो, उसका मैं इलाज कर दूंगा। काका काका अरे काका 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 क्या हुआ काका पुलिस काका अरे यार भाई काका ओ भाई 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 क्या हो गया? भाई क्या हो गया अरे यार मेरे साथ ऐसे हो गया भाई पिंटू भाई हाँ? प्लीज यार रिक्वेस्ट हेल्प कर हेल्प बंद कर कैमरा हाँ भाई। बंद कर कैमरा बंद कर